नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। ये है इंडियन रेलवे मतलब आईआरसीटीसी का खाना जो कि डिनर में मिलता है। इसमें मिलता है दाल, सब्जी, चावल, अचार, रोटी, सारी चीज़ें हैं। तो देखने में ठीक ठाक लग रहा है, बट हमने ये नहीं लिया। हमने लिया कुछ और। हमने ली सैंडविच और ली वेज बिरयानी। वेज बिरयानी जो है ना, एकदम लग रही थी खिचड़ी। अब आप बताइए, आपको आईआरसीटीसी मतलब इंडियन रेलवे का खाना कितना ज़्यादा पसंद है या ना पसंद है। थैंक यू।